इस वक़्त मैं सदा के लिए आया हूँ, इसलिए कि आज मेरी तो कार खराब हो गई है, इसलिए अभी मैं कार ठीक करवाने के लिए सदा आया हुआ था। अभी मैं इस वक़्त दरगाह पर खड़ा हूँ। Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah अल्हम्दुलिल्लाह, Allahu Akbar Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah